हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आसूस लैपटॉप को ओपन कैसे करेंगे और हर एक पार्ट को कैसे रिमूव करेंगे उसको देखने वाले हैं। तो वीडियो क्लास देखिएगा, जिससे आप भी आसानी से हर पार्ट को निकाल कर और उसको चेंज कर सकते हैं। तो चलिए रिमूव करते हैं। सबसे पहले आपके पास स्क्रू ड्राइवर होना ज़रूरी है। तो ये रहा आसूस का लैपटॉप और इसको हम लोग रिमूव करते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे तो हर एक साइड में यहाँ पे स्क्रू होगा। इसको हम लोग एक एक करके ओपन कर लेते हैं। और वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर देते हैं। उसके बाद से इसको हम लोग रिमूव करके दिखाते हैं। इसमें बैटरी अंदर रहता है, तो आपको बाहर से केवल स्क्रू ही निकालना रहेगा। और जब स्क्रू निकल जाएगा तो इसको हम लोग ओपन करेंगे। तो सारे स्क्रू हमने निकाल लिया है और इसको साइड से क्या करेंगे, ओपन करेंगे। आपको हल्के हल्के से दबाना है, नहीं तो ये टूट जाएगा। जितने भी लॉक हैं, एक एक लॉक को ओपन करना है और ऊपर से आपको यहाँ से निकाल देना है। और जब आप निकालेंगे तो यहाँ पे देखेंगे तो एक टच पैड का एक यहाँ पे कनेक्टर रहेगा, तो इसको पहले ही निकालेंगे, नहीं तो ये टूट जाएगा। फिर ये ओपन हो चुका है पूरी तरह, आप देखेंगे तो। और यहाँ पे आपको शो होने लगेगा हार्ड डिस्क। तो चलिए पहले हार्ड डिस्क को हम लोग निकाल के देख लेते हैं। तो देखेंगे यहाँ पे दो स्क्रू ड्राइवर है, दो स्क्रू है, तो इसको निकाल लेंगे आराम आराम से। तो यहाँ पे देखेंगे तो हार्ड डिस्क निकल चुका है। अगर आपका हार्ड डिस्क ख़राब है तो ऐसे ही निकाल के इसको रिप्लेस कर सकते हैं। उसके बाद से हम लोग बैटरी को निकालने वाले हैं। तो यहाँ पे देखेंगे तो बैटरी है, इसको चलिए देख लेते हैं कैसे निकालते हैं। साइड से हम लोग उठा के और हल्के हल्के से ऊपर की तरफ खींचेंगे। तो देखेंगे तो इस तरह का आसूस के लैपटॉप में बैटरी होगा। इसमें कोई सा भी स्क्रू नहीं रहता है, ये डायरेक्ट ही ओपन हो जाएगा। इसके बाद से हम लोग वाईफाई कार्ड को ओपन करेंगे। यहाँ पे देखेंगे तो वाईफाई कार्ड है, तो इसको ओपन कर लेते हैं।
तो इस तरह वाईफाई कार्ड है यहाँ पे देखिए, देखेंगे तो हमने ओपन कर लिया है इसको। और तो यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे मदरबोर्ड दिख जाएगा आपको, और प्रोसेसर इसके नीचे होगा। अगर हम लोग इसको ओपन करते हैं तो इसके नीचे प्रोसेसर आपको दिख जाएगा। तो हम लोग चलते हैं हीट सिंक निकालने। तो जितने भी स्क्रू हैं इसके ऊपर सबसे पहले स्क्रू को हम लोग निकालेंगे। दोस्तों ये हम अपना खुद का लैपटॉप ही ओपन करके आप लोगों को बता रहे हैं, तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। तो हर एक पार्ट को हम लोग अभी ओपन करके दिखाते हैं आपको। कभी भी हर एक पार्ट को आराम से ओपन करेंगे। अगर जल्दबाजी में ओपन करते हैं तो पार्ट डैमेज हो जाएगा। तो यहाँ पे देखेंगे तो प्रोसेसर भी निकल चुका है। तो हम लोग हीट सिंक को ओपन कर लिए हैं यहाँ पे, और ये निकल नहीं रहा था तो इसको हल्के से इसको निकालना पड़ा। तो देख लीजिएगा आप लोग, अगर जल्दबाजी में करेंगे तो ये टूट भी सकता है, फिर से दोबारा इसको ख़रीदना पड़ेगा। और आपको बता दें कि इसी में हमारा प्रोसेसर और रैम इनबिल्ट है। तो फ़िलहाल पूरा मदरबोर्ड को अगर ओपन करते हैं तभी इसमें मिल पाएगा। अगर आपका रैम या प्रोसेसर अगर करप्ट हो जाता है तो पूरा मदरबोर्ड ही चेंज करना पड़ेगा। अगर आप स्पीकर चेंज करना चाहते हैं तो यहीं से देखेंगे तो आपको स्पीकर का ये कनेक्शन है, यहाँ से हम लोग ओपन कर लेंगे और इसको ओपन करके नया चेंज कर सकते हैं स्पीकर को। तो फिर से हमने सारे पार्ट को ओपन कर लिया है। फिर से इसको कैसे असेंबल करते हैं चलिए देख लेते हैं। हर एक पार्ट को जैसे था वैसे हम लोग इसको फिर से असेंबल करेंगे।
तो इस तरह यहाँ पे सारे पार्ट हमने लगा दिए हैं। अब इसको हम क्लोज करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों। जय हिंद।